A monkey and an elephant, happy as can be. It's Monkey and Trunk, having such fun. Sniffing out bananas, adventure's just begun. There's Talbot and Hump and Rocky the dog. I mean Rhino, and a bunch of other friends, including a frog. It's time for Monkey and Trunk, having such fun. In a tree, crash, rock smash, water splash, fruit smash, talk about adventure, it's Monkey and Trunk. जंगल प्रीमियर लीग में सभी का वेलकम है। मंकी खिलाड़ी मैच से पहले पराठा खाकर खराटा मारते हुए। अले ले थेपले की खुशबू, मजा आ भी गयो। किधर है? रॉन्ग एड्रेस। ये खुशबू तो नाक में डाउनलोड हो गई है। ये किधर है? किधर है ये थेपला ढोकला? ओहो, ये तो चंपा का फूल है। ये तो खुद चंपा है। मंकी पवेलियन की सीढ़ी चढ़ते हुए शायद मैच से पहले दही हंडी फोड़ी जाएगी। अच्छा खंबा बेन बताओ, कौन से ड्राइवर के पास लाइसेंस नहीं होता है? नहीं पता। ये इतना भी नहीं पता डोडाई स्क्रू ड्राइवर के पास। हाँ? अगर मेरी नाक जुकाम से खतरनाक नहीं बनती तो मैं झट से ढूंढ लेता। ये मिल गयो पॉल्यूशन का सॉल्यूशन। ओए काके, ਅਸੀਂ पी रहे थे लस्सी, क्यों खींच रहे हो तुसी? ए मोटा भाई, माउथ क्लोज, ओपन योर नोज, सूंघो सूंघो। ओए काके, अभी लो। ओए मक्के दी रोटी, सरसों दा साग, जल्दी इस तरफ भाग। ए मोटा भाई, सरसों परसों खाएंगे, आज ढोकला डे है। ये तो कैक्टस रेस्टोरेंट के गुलाब जामुन की खुशबू है। ये एकदम फ्री इनकमिंग जैसा मजेदार। ये खूब सरस छे नहीं काके, एक ही है। ये खा के देखो ने। ओए नहीं, ਅਸੀਂ क्रैश डाइटिंग कर रहे हैं। डाइटिंग એટલે? डाइटिंग मतलब भूख से फाइटिंग। ओए ए फिनिश। ऐसी जीभ लपलपाई, पर कैसे मिलेगी ये मिठाई? पर इनके साथ तो कांटा बेन भी है। कांटा बेन, हेलो, हाउ आर यू? मम्मी मरी गयो। कांटा ने मारा चांटा। ये पौधा के रिश्तेदारों का है जो इतना चुभ रहा है। कांटों भरी पिच पर खिलाड़ी आक्रामक रुख अपनाते हुए यहाँ सिंगल चुराना खतरनाक हो सकता है। और ये क्या, नाक के नीचे से रन चुराने की कोशिश। ओए बादशाह, मेरे दद्दू कहते थे जब सीधी सूंड से बात ना बने ना तो सूंड टेढ़ी करनी पड़ती है। ओए दर्शकों में उत्साह, मैच कांटेदार मोड़ पर। मोटा भाई, नाक का इतना दम लगाओगे तो नाक में बम फूट जाएगा। ए चलो चलो। ए हेलो। ओए काके, ना ना ना, कहीं पे निगाह, कहीं पे निशाना हो जाएगा। कांटा लगा। ओए आया आया, आ गया आइडिया। कांटों के घोंसले को लकड़ी के हौसले से तोड़ेंगे। ए मोटा भाई, डंडिया। हेलो हेलो। और ये बल्लेबाज खूंटा गाड़ कर बैठ गए हैं। ए मोटा भाई बताओ बताओ, क्या खाने से भूख नहीं मिटती है? ओए नो आइडिया काके। ए कसम खाने से। ये कांटे का वायरस डिलीट करो ने मोटा भाई। हाय लगा। फंसी गयो। एक एक करके विकेट्स झड़ते हुए कांटों की गुगली ने मंकी के छक्के छुड़ा दिए। ए बची गयो। अरे हो गया भेजा फ्राई। फिर भी मैं करूंगा ट्राई। ये उपाड़ो उपाड़ो, छोड़ना मत हो। ओए बादशाह, ये हाथी कोल का जोड़ है, टूटेगा नहीं। ये कांटा बेन का फुल फैमिली सिक्योरिटी गार्ड है। आधे इधर जाओ, आधे उधर जाओ। फिर से हमला। मम्मी बचाओ। और ये रनआउट के चांसेस।
लेकिन ठीक वक्त पर सीमा रेखा के अंदर। ये सीमा और रेखा कौन है मोटा भाई? मन्नू की पता। आलतू जलाल तू कहाँ गया मेरा पालतू? है क्या छे? डंडा मैसेजिंग सर्विस। और अब पवेलियन से नया खिलाड़ी मैदान में उतरते हुए। ये स्टिक तो फैंटास्टिक है मोटा भाई। ओए काके क्या शॉट मारा है? बचाओ! ए मोटा भाई, जंगल में मंगल हो गया पर खंबा बेन के साथ दंगल हो गया। अल्ले ले मजानी लाइफ चल सो ए लो शुरू करो। सावधानी हटी, दुर्घटना घटी और खिलाड़ी इंजर्ड। आसू ए मम्मी भागा। बॉल ऊपर हवा में, फील्डर बॉल के नीचे। लगता है इस बार दुगना लगान देना ही पड़ेगा। और ये कैच आउट। फील्डर ने बॉल ही नहीं, बैट्समैन विकेट के पर एम्पायर सबको कैच कर लिया है। तालियां। ए मोटा भाई, इसी खुशी में कुछ मीठा हो जाए। ओए हो जाए। मैच में जीत हासिल करने के बाद विजेता खिलाड़ी ग्रुप सेल्फी के लिए कैमरामैन की तरफ दौड़ते हुए।